छोटी मछली और चिड़िया की कहानी। अपनी खासियत को पहचानो। एक बार की बात है, एक छोटी मछली और एक चिड़िया एक ही तालाब के पास रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन वह एक दूसरे की जिंदगी और क्षमताओं को लेकर थोड़ा ईर्ष्या महसूस करते थे। मछली हमेशा चिड़िया को उड़ते हुए देखकर सोचती, काश मैं भी उड़ सकती तो मैं आसमान की सैर करती। वही चिड़िया मछली को पानी में तैरते हुए देखती और सोचती, काश मैं भी तैर सकती तो मैं तालाब में गहरे तक जा सकती। एक दिन मछली ने चिड़िया से कहा, तुम कितनी भाग्यशाली हो, तुम आसमान में उड़ सकती हो, जबकि मैं सिर्फ पानी में तैर सकती हूँ। चिड़िया ने जवाब दिया, तुम भी कितनी खुशकिस्मत हो, तुम पानी के अंदर तैर सकती हो, जहाँ मैं नहीं जा सकती। फिर एक दिन दोनों ने तय किया कि वे एक दूसरे की दुनिया को अनुभव करने की कोशिश करेंगे। मछली ने पानी से बाहर निकलकर उड़ने की कोशिश की, लेकिन तुरंत ही जमीन पर गिर गई और हांफने लगी। वही चिड़िया ने तालाब में तैरने की कोशिश की, लेकिन वह डूबने लगी और बड़ी मुश्किल से उड़कर बाहर निकली। दोनों को अब समझ में आ गया कि हर किसी की अपनी अपनी खासियत होती है। मछली पानी में तैरने के लिए ही बनी थी, जबकि चिड़िया आसमान में उड़ने के लिए। दोनों ने अपनी अपनी खासियत को पहचाना और अब वे अपनी जिंदगी से खुश थे। कहानी से सीख, हर किसी की अपनी अपनी खूबियां होती हैं। हमें दूसरों से तुलना करने के बजाय अपनी योग्यता और क्षमता पर गर्व करना चाहिए। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।